से हार्डवेयर नेटवर्किंग का कोर्स कर रहा हूँ और मैं आज आपको बताना चाहूँगा ग्राफिक कार्ड के बारे में। ग्राफिक कार्ड का यूज जो होता है नॉर्मल लोग गेमिंग के पर्पज से खरीदते हैं, जैसे कि घरों में नॉर्मल आपने देखा होगा कि जो बच्चे यंगस्टर्स हैं जो गेम के शौकीन होते हैं वो सिर्फ इसलिए कि हमारे गेम और अच्छी तरीके से ग्राफिक्स शो करें या हम जो गेम खेल रहे हैं उसमें बिल्कुल ही कैसे हम ही बिल्कुल जैसे चला रहे हैं, इस पर्पज से खरीदते हैं। और कई लोग जैसे कि ऑफिस में भी यूज होता है इसका ग्राफिक कार्ड का, जो आर्किटेक्चर्स हैं लोग जो घरों के नक्शे बनाते हैं, या फिर जैसे कि आप कह सकते हैं कि 3D में या HD में अगर किसी चीज को उभार के दिखाना हो तो ग्राफिक कार्ड का यूज होता है नॉर्मली। पर जो बेसिकली जैसे कि आज की जनरेशन है वो सिर्फ गेम कंप्यूटर और इसमें ग्राफिक कार्ड को इसलिए लगाती है ताकि गेम अच्छी तरीके से खेला जा सके। नए जो गेम आ रहे हैं उनका जो रिक्वायरमेंट्स है उसको पूरी करने के लिए ग्राफिक कार्ड लोग खरीदते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे हाथ में एक ग्राफिक कार्ड है, ये 1 GB का है, लेकिन मार्केट में कई और ग्राफिक कार्ड अवेलेबल है। जैसे लोगों का बजट होता है उन हिसाब से खरीदते हैं। ग्राफिक कार्ड 2000 से लेकर 1.5 लाख तक के भी आते हैं, पर लोग अपने बजट के हिसाब से खरीदते हैं और गेम यूज करने इसमें लगाते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसको कैसे इंस्टॉल करते हैं, कैसे फिट करते हैं, कैसे अटैच करते हैं पीसी से। देखिए कैसे ये जो ग्राफिक कार्ड है इसको लगाते हैं एक्सीलेटर पोर्ट में, जो कि पीसी के अंदर होता है। इसका ग्राफिक कार्ड का अलग से एक पोर्ट होता है मदरबोर्ड के अंदर। जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो खाने हैं उसके अंदर इनको फिट किया जाता है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैं इसे फिट करने जा रहा हूँ। ये मैंने इसे फिट कर दिया और फिलहाल इसको मैं यहाँ से अटैच नहीं करूँगा क्योंकि मुझे आपको दिखाना है कि कैसे इसमें पिन टच करते हैं और कैसे इसको यूज़ करते हैं। तो हमारा ग्राफिक कार्ड लग चुका है और अब मैं इसमें आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा कि गेम जब हम चालू करते हैं तो ग्राफिक का क्या यूज होता है। उसके बाद में इसको हटा के दिखाऊंगा कि अगर ग्राफिक कार्ड नहीं हो तो गेम के ग्राफिक्स कितने लो हो जाते हैं। हाँ तो दोस्तों, मैंने अपना ग्राफिक कार्ड जो है अपने पीसी से अटैच कर चुका हूँ और अब जो ग्राफिक की गेम है वो मैं आपको दिखाऊंगा कि उसकी क्वालिटी पे क्या असर पड़ता है। जैसे कि ये गेम है बैटमैन आर्कम सिटी, इसमें मैंने फिलहाल ग्राफिक कार्ड लगा रखा है तो इसके ग्राफिक्स थोड़े से हाई हो जाएंगे और जब मैं हटाऊंगा तो बिल्कुल लो क्वालिटी, बिल्कुल स्लो हो जाएगा। यही काम होता है ग्राफिक कार्ड का नॉर्मली। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा गेम चालू हो रहा है, क्या आप देख रहे हैं कि इसकी स्पीड पे भी थोड़ा फर्क पड़ता है ग्राफिक कार्ड से, थोड़ा नॉर्मली चल रहा है। बाकी जब ग्राफिक कार्ड नहीं होता है तो इसकी स्पीड भी बहुत लो हो जाती है, लोडिंग तेज होती है, ग्राफिक कार्ड के नहीं होने से बहुत स्लो हो जाती है। हमारा गेम चल चुका है, आप देख सकते हैं कि ये कितना नॉर्मली चल रहा है स्पीड में, जैसे कि इसको चलना चाहिए एक पीसी के अंदर। और हम इसको अच्छी तरह से खेल सकते हैं कि इसमें अटक नहीं रहा है, ये बिल्कुल खेलने में भी थोड़ा अच्छा लगता है। हाँ तो दोस्तों, मैंने अपना जो ग्राफिक कार्ड आपको लगा के दिखाया कि गेम कितना स्पीडली काम करते हैं। अब जो है मैंने अपना ग्राफिक कार्ड इसमें से हटा दिया है तो आप देख सकते हैं कि गेम कितना स्लो और कम ग्राफिक्स में चल रहा है, इसका रेजोल्यूशन कितना लो हो गया और देख रहे हैं आप लोडिंग में भी इसका फर्क देख रहे हैं कितनी स्लो हो गई है। ग्राफिक कार्ड का मतलब ये होता है कि गेम्स को हाई करना, उसके ग्राफिक्स को बढ़ाना, एचडी में दिखाना, स्पीड में काम करना। और नए जो गेम्स अभी लॉन्च हो रहे हैं उनकी रिक्वायरमेंट्स पीसी के हिसाब से लोग उसी हिसाब से खरीदते हैं कि हाँ भाई हमारे को नए गेम खेलने हैं और अच्छी तरह दिखाना है, ऐसा अज्यूम करना है कि हम ही खेलते हैं वैसे पीसी के अंदर। तो आप देख सकते हैं कि ग्राफिक कार्ड के नहीं होने से कितना क्वालिटी पे और स्पीड पे फर्क पड़ता है। थैंक यू गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब। थैंक यू।